मेरी गाड़ी कर रही थी शोर और मैंने डिसाइड किया कि अपनी गाड़ी को कराऊंगा चेक। रास्ते में अपनी वाइफ को मैंने ड्रॉप किया और सीधा निकल गया दिल्ली कैंट की तरफ। दिल्ली कैंट में मेरा एक फ्रेंड है जो गाड़ियों का काम करता है। उसने गाड़ी को चेक किया और जल्द ही आइडेंटिफाई कर लिया कि गाड़ी में क्या इशू है। गाड़ी में जो बैरिंग था वो ख़राब हो चुका था। उसने बैरिंग निकाला और मुझे नया बैरिंग लाने के लिए बोला। मैं शॉप पर गया और मैंने नया बैरिंग ऑर्डर कर दिया। बैरिंग का प्राइस था 120 रुपीज़। आप यकीन नहीं करोगे, इस 120 रुपीज़ के बैरिंग ने मेरी लाइफ को जहर किया हुआ था। मैंने ये बैरिंग अपने फ्रेंड को दिया, उन्होंने उसे रिप्लेस कर दिया। गाड़ी से साउंड निकल चुका था। मैं घर की तरफ लौट गया। सी यू इन नेक्स्ट वीडियोज़।